अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आप लोगों को पाक फिजाइया के एक अहम जंगी हथियार और दुश्मन की नाक में दम कर देने वाले पाकिस्तान के तीसरे बड़े और अहम बमबार जंगी तैयारे के बारे में मुकम्मल तफसील से आगाह करने की छोटी सी कोशिश करूंगा। मजीद तफसीलात में जाने से पहले आप लोगों से इतना जरूर कहूंगा कि अगर आप लोग पाकिस्तान के इस बमबार तैयारे के बारे में तमाम मालूमात हासिल करना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। पाक फिजाइया की ये बमबार तैयारे कोई और नहीं बल्कि मेराज 3 और मेराज 5 हैं। बमबार मेराज तैयारा अपनी मिसाल आप है, जिसकी हैबत का डंका 1960 से बजता आ रहा है। पाक फिजाइया के पास मौजूद मेराज बमबार तैयारा होने की वजह से हमारे दुश्मन पड़ोसी ममालिक इन बमबार जंगी तैयारों का नाम सुनते ही कांपने लगते हैं। यकीनन आप लोग इस बात से अच्छी तरह वाकिफ होंगे, अगर आज के इस जदीद दौर में खुदा न खास्ता दुनिया के किसी भी दो ममालिक के दरमियान जंग छिड़ जाए तो छिड़ने वाली उस जंग के दौरान किसी भी मुल्क की फतह का इन्हिसार उस मुल्क के खतरनाक और जदीद तरीन टेक्नोलॉजी से लेस बमबार तैयारों पर भी होता है। यही वजह है कि बमबार तैयारों का किरदार होने वाली जंग के दौरान हमेशा ही निहायत अहमियत का हामिल रहा है, जिसका अंदाजा हम दूसरी जंग अजीम से भी लगा सकते हैं, जब अमेरिका ने अपने बमबार तैयारों की मदद से जापान के दो बड़े शहरों हिरोशिमा और नागासाकी पर एटम बम गिराकर न सिर्फ जापान की कमर तोड़ दी थी, बल्कि इसके बाद जापान ने अमेरिका के सामने झुकने और हार मानने में अपनी आफियत समझी थी। इस तरह अमेरिका दूसरी जंग अजीम का फातेह करार पाया। पाकिस्तानी बमबार तैयारे भी दुश्मन की कमर तोड़ने और उन्हें झुकाने पर मजबूर कर देने की सलाहियत से पूरी तरह मालामाल है। दरहकीकत बमबार तैयारे इंतहाई महंगे तरीन होते हैं। बमबार तैयारे महंगे होने की वजह से हर मुल्क अपनी हैसियत के मुताबिक जदीद तरीन बमबार तैयारों को या तो किसी दूसरे मुल्क से खरीदता है या फिर खुद तैयार करता है। पाकिस्तान के पास भी जदीद तरीन और खतरनाक टेक्नोलॉजी से लेस बमबार जंगी तैयारे मौजूद हैं, जिनमें मेराज भी शामिल है। बमबार मेराज तैयारे बड़ी तादाद में पाक फिजाइया का हिस्सा हैं। मेराज 3 75 से ज्यादा जबकि मेराज 5 80 से ज्यादा पाक फिजाइया के जेर इस्तेमाल हैं। मेराज तैयारों को बेहतरीन बमबार तैयारे होने का एजाज भी हासिल है, क्योंकि मेराज तैयारों को डीप स्ट्राइक यानी दुश्मन मुल्क में घुसकर दुश्मन के तमाम अहम ठिकानों को बमबारी करके नेस्तो नाबूद करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। वाज़ेह है कि पाकिस्तान ने मुख्तलिफ ममालिक से खरीदे गए मेराज तैयारों को अपनी मदद आप के तहत प्रोजेक्ट रोज के जरिए अपग्रेड और जदीद करते हुए मल्टी रोल बमबार तैयारे बना दिया है, जिसका सीधा और आसान मतलब यह है कि मेराज तैयारों को फिजा से फिजा, फिजा से जमीन और फिजा से समंदर पर मार करने वाले एटमी मिसाइल से भी लेस कर दिया गया है। क्रूज मिसाइल रात भी मेराज बमबार तैयारे की मदद से दुश्मन पर दागा जा सकता है। इससे कबल कि मैं आप लोगों को मेराज तैयारे में इस्तेमाल होने वाली टेक्नोलॉजी, इसकी तारीख, रेंज, रफ्तार और बाकी तमाम तफसील से आगाह करूं, मैं अपने नए शामिल होने वाले दोस्तों से दरखास्त करूंगा कि वो पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद बेल आइकॉन को भी क्लिक कर दें। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, जब भी बात की जाए फिजाइया अफवाज की ताकत की, तो फिजाइया अफवाज के फाइटर पायलट की ताकत दरहकीकत उसका बमबार जंगी तैयारा ही होता है, जिसकी बदौलत एक फाइटर पायलट अपनी जिंदगी में कई मार्के सर करता है, जिसकी बेहतरीन और नाकाबिले यकीन मिसालें हमें राशिद मिन्हास, MM आलम, मरियम मुख्तार और हसन सदीकी जैसे जांबाज फाइटर पायलट से मिलती है, जिन्होंने अपने नाकाबिले यकीन कारनामों की वजह से दुनिया भर में पाक फिजाइया की शान शौकत और इज्जत व वकार में बेपनाह इजाफा किया। दोस्तों, अब असल मौजू की तरफ आते हुए आप लोगों को बता दूं कि पाकिस्तान ने मेराज 3 जंगी तैयारा पहली मर्तबा 1967 में फ्रांस से खरीदा था। इसके कुछ अरसे बाद पाकिस्तान ने बड़ी तादाद में नए और सेकेंड हैंड मेराज 3 और मेराज 5 तैयारे पाक फिजाइया में शामिल किए। 1977 में मजीद 10 नए तैयारे खरीद कर पाक फिजाइया का हिस्सा बनाए गए। वाज़ेह है मेराज तैयारा फ्रांसीसी टेक्नोलॉजी से लेस है। ये एक सुपरसोनिक बमबार तैयारा है, जिसे फ्रांस की मशहूर कंपनी डिसॉल्ट एविएशन ने 1960 के दौर में तैयार किया। सबसे पहले मेराज 3 बमबार जंगी तैयारे को तैयार किया गया था, लेकिन बाद में इसराइल ने मौसम के बदलते हालात की वजह से फ्रांस से मेराज 3 को मजीद जदीद करके 50 मेराज 5 तैयारे खरीदने का मुआहदा किया। इस तरह फ्रांस ने मेराज 3 तैयारे को मेराज 5 तैयारे से तब्दील कर दिया। बमबार मेराज तैयारा अपने साथ 4000 किलोग्राम वजनी न्यूक्लियर हथियार ले जाने की सलाहियत रखता है। मेराज तैयारे को इंटरसेप्टर एयरक्राफ्ट के तौर पर भी इस्तेमाल किया जाता है।
मेराज त्यारे पर फ्लाइंग ब्रेक्स लगाई गई हैं, जो त्यारे को लैंडिंग के वक्त मदद और आसानी फराहम करती हैं। मेराज त्यारे की खूबसूरती उसके डेल्टा विंग हैं, जो त्यारे की टेल से शुरू होते हुए त्यारे के हेड तक मौजूद हैं। ये डेल्टा विंग मेराज नामी त्यारे को वर्टिकल फ्लाइंग में मदद फराहम करते हैं। त्यारे के विंग्स के नीचे मुख्तलिफ किस्म के ड्रॉप टैंक भी लगाए गए हैं। इन तमाम तर खसूसियात को मद्देनजर रखते हुए मेराज त्यारे को लंबे फासले के मिशन को बहुत ज्यादा तेज रफ्तारी और जल्द से जल्द पूरा करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। क्योंकि मेराज त्यारे की रफ्तार आवाज की रफ्तार से कई गुना ज्यादा है, इसलिए इसे सुपरसोनिक त्यारे का नाम दिया जाता है। मेराज को दुनिया के पहले सुपरसोनिक बमबार और जंगी त्यारे होने का एजाज भी हासिल है। ये जंगी त्यारा लो फ्लाइंग एयरक्राफ्ट के तौर पर शोहरत रखता है। इस त्यारे की यह सलाहियत उसे डीप स्ट्राइक कैपेबिलिटी से भी मालामाल करती है। इसी सलाहियत की वजह से इसे दुश्मन मुल्क में घुसकर हमला करके वापस आने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसलिए डेल्टा विंग का किरदार बहुत अहम है, जो कि त्यारे को निचली परवाज पर तेज रफ्तारी से उड़ने में मदद फराहम करता है। बमबार मेराज त्यारे की यह सलाहियत दुश्मन के रेडार से उसे बचने में भी मदद फराहम करती है। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, 1971 की जंग के छुपे हुए कई राजों से पर्दा उठाते हुए आप लोगों को यह भी बताता चलूं कि दर हकीकत यही वो जंगी बमबार त्यारा है जिसे 1971 की जंग में सरगोधा और मियां वाली की एयर बेस से उड़ाया गया, जिसका मकसद ना सिर्फ दुश्मन मुल्क में घुसकर मुख्तलिफ मिशंस को पूरा करना था, बल्कि दुश्मन के महफूज और अहम ठिकाने तबाह करने के अलावा दुश्मन के दांत खट्टे करना भी था, जिसमें यह बमबार त्यारा 100% कामयाब रहा। और उस जंग के दौरान भारत किसी एक पाकिस्तानी बमबार मेराज त्यारे को गिराने में कामयाब न हो सका, जिसके बाद पाक फिजाइया ने बमबार मेराज त्यारों की अहमियत और काबिलियत को देखते हुए मजीद मेराज त्यारों को खरीदने का फैसला किया। लेकिन 1990 की दहाई में फ्रांस ने मेराज त्यारों की तैयारी और मेंटेनेंस मुकम्मल तौर पर बंद करने का ऐलान कर दिया, क्योंकि मेराज त्यारा बहुत पुराना हो चुका था। लेकिन पाकिस्तान उस वक्त नए जंगी बमबार त्यारे खरीदने की पोजीशन में नहीं था, क्योंकि पाकिस्तान के पास इतने महंगे त्यारे खरीदने के लिए बड़ी रकम मौजूद नहीं थी। इसलिए पाकिस्तान ने ऑस्ट्रेलिया और फ्रांस से तकरीबन 92 मेराज त्यारे खरीदे, ताकि उनको अपनी मदद आप के तहत अपग्रेड करते हुए 4 जनरेशन का हामिल बमबार जंगी त्यारा बना सके। पाकिस्तान ने खरीदे हुए तमाम बमबार मेराज त्यारों को मजीद जदीद बनाने का फैसला किया और अपने इस मकसद को पूरा करने के लिए 90 की दहाई में एक प्रोजेक्ट रोज के नाम से शुरू किया, जिसके तहत पाकिस्तान की एयर फोर्स के इंजीनियर्स ने सिर्फ 5 साल के कम अरसे में ही पाक फिजाइया के पास मौजूद 160 से भी ज्यादा मेराज 3 और मेराज 5 त्यारों को जदीद तरीन 4 जनरेशन के ग्रेफो नाम के रेडार से लेस कर दिया, जिसकी रेंज 74.5 किलोमीटर है। इस रेडार को पहली दफा इटली ने बनाया था। रेडार के अलावा मेराज 3 और मेराज 5 त्यारों को दौरान परवाज फिजा में रहते हुए रीफ्यूलिंग की खसूसियत से भी माला माल कर दिया गया, जिसके बाद मेराज त्यारों का दुश्मन मुल्क में घुसकर दुश्मन के ठिकानों को तबाह करके वापस आने का दौरानिया भी पहले से दुगना हो गया। इसके अलावा मेराज त्यारों की हथियार ले जाने की सलाहियत, हमला आवर मिसाइल से बचाने वाले फ्लेयर ऑप्शंस और रेंज में भी वाज़े इजाफा कर दिया गया। अपग्रेडेशन के बाद मेराज त्यारे पहली मर्तबा मोटरवे पर लैंडिंग और परवाज करने के भी काबिल हो गए हैं। इसके बाद मेराज त्यारों की मदद से बहुत से एंटी शिप मिसाइल भी दागे जा सकते हैं। इसी काबिलियत की बिना पर मेराज त्यारों को पाक नेवी भी बड़े पैमाने पर इस्तेमाल कर रही है। पाकिस्तान के ये बमबार त्यारे दुश्मन मुल्क के लिए फिजाई अजाब से किसी तौर कम नहीं, क्योंकि मेराज त्यारों को बेहतरीन ग्राउंड अटैक हथियार भी माना जाता है। इस तरह पाकिस्तान मेराज 3 और मेराज 5 त्यारों को दुश्मन मुल्क पर बमबारी के लिए इस्तेमाल कर सकता है। पाकिस्तान ने मेराज त्यारों को चौथी नस्ल के जदीद बमबार त्यारे बनाकर न सिर्फ इसे दुनिया के सफे अव्वल त्यारों में ला खड़ा कर दिया, बल्कि बहुत सारा पैसा भी बचा लिया, जो कि नए बमबार त्यारे खरीदने में खर्च हो सकता था। इसलिए मैं पाकिस्तान के तमाम तर दुश्मनों को यह वाज़े पैगाम देना चाहता हूँ कि पाकिस्तान के इन त्यारों को नाकारा न समझा जाए, क्योंकि पाक फिजाइया ने जिन खसूसियात से इन बमबार त्यारों को आरास्ता कर दिया है, वो तमाम तर खसूसियात आम लोगों को नहीं बताई जाती और इनकी टेक्निकल इंफॉर्मेशन को भी खुफिया रखा गया है। मेराज त्यारों में होने वाली तमाम तर तब्दीलियों के बाद एक बात वाज़े है कि ये तमाम त्यारे अब पाकिस्तान की पाक फिजाइया का 4 से 5 साल तक हिस्सा रहेंगे। इन त्यारों की मुद्दत खत्म हो जाने के बाद JF-17 ब्लॉक 3
और दूसरे ज्यादा वजन उठाकर ले जाने वाले हथियारों को पाक फिजाइया में शामिल किया जा सकता है, जो कि मुस्तकबिल की दिफाई सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए या तो खुद तैयार किए जाएंगे या फिर किसी दूसरे मुल्क से खरीदे जाएंगे। क्योंकि जब पाक फिजाइया 155 महराज त्यारे पाक फिजाइया से रिटायर्ड करेगी तो उस वक्त फौरन पाकिस्तान को उनके बदले ज्यादा वजन उठाने वाले कम से कम 120 या 130 जंगी लड़ाका और बम्बार त्यारे दरकार हों। तो दोस्तों, ये था वो बम्बार त्यारा जो हमेशा से ही दुश्मन के लिए खौफ की अलामत बना रहा। और अब एक बार फिर जिस तरह की कशीदा सूरत हाल पैदा हो चुकी है, ऐन मुमकिन है कि पाकिस्तान 1971 की जंग की तरह इंडिया पर एक मरतबा फिर बमबारी के लिए महराज हथियारों का इस्तेमाल करे। क्योंकि 1971 की जंग में पाकिस्तान के महराज हथियारों ने तमाम मिशन 100% कामयाबी के साथ पूरे किए थे और भारत कोई एक महराज हथियारा भी मार गिराने में कामयाब नहीं हो सका था। तब तो ये हथियारे इतने ज्यादा जदीद भी नहीं थे, लेकिन अब पाक फिजाइया ने इन हथियारों को इतना जदीद बना दिया है कि इनका सुनते ही भारत पर खौफ तारी हो जाता है। दोस्तों, वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे लाइक कीजिए, फेसबुक और व्हाट्सएप पर अपने दीगर दोस्तों के साथ शेयर करते हुए हमारी हौसला अफजाई कीजिए और कमेंट बॉक्स में हमें अपनी कीमती तजावीज़ से जरूर आगाह रखिएगा।